हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार दोस्तों। हमारे यूट्यूब पेज क्लिनिकल फार्मेसी पे आपका स्वागत है। तो दोस्तों, आज हम जानेंगे सांस संबंधी समस्याओं को दूर करने वाली दवाई के बारे में। एक ऐसी पावरफुल दवाई के बारे में बात करेंगे जो सांस संबंधी सभी समस्याओं को दूर करेगी। यदि दोस्तों आपके सीने में जकड़न सी बनी रहती है, खिंचाव महसूस होता है, जब भी आप सांस लेते हैं तो आपको सांस लेने में समस्या होती है और गले से खड़खड़ की आवाज आती है, तो इन सभी समस्याओं को दूर करने वाली दवाई के बारे में जानेंगे। तो इस वीडियो में जानेंगे हम दवाई के उपयोग, इसके साइड इफेक्ट, दवाई को कब और कैसे लेनी है और इसकी सावधानियों के बारे में। यदि दोस्तों आपको हमारी जानकारी अच्छी लगे तो हमारे वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तो दोस्तों, यह दवाई आपको अस्थलिन के नाम से मिल जाएगी, जो कि इसका एक ब्रांड नेम है। यदि दोस्तों हम इसके साल्ट की बात करें तो इसमें साल्बुटामोल सल्फेट पाया जाता है और इसे सिप्ला कंपनी द्वारा बनाया जाता है। यह टैबलेट आपको 2 फॉर्म 2 mg व 4 mg में मिल जाएगी। तो दोस्तों, अब इस दवाई के उपयोग के बारे में बात करेंगे। इसका सबसे पहला उपयोग अस्थमा को दूर करने के लिए किया जाता है। जिन लोगों को अस्थमा की समस्या होती है, तो ऐसे व्यक्ति जब भी सांस लेते हैं तो उन्हें सांस चढ़ जाता है और दम सा घुटता है, तो ऐसे व्यक्ति अस्थलिन टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। जिन लोगों के सीने में जकड़न सी बनी रहती है, खिंचाव महसूस होता है, तो ऐसे व्यक्ति जब भी सांस लेते हैं तो उन्हें सांस लेने में दिक्कत होती है, तो ऐसे व्यक्ति भी अस्थलिन टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। इसका अगला उपयोग COPD की समस्या को दूर करने के लिए किया जाता है, यानी क्रोनिक ऑब्स्ट्रक्टिव पल्मोनरी डिजीज। यह एक पुरानी तीव्र सांस संबंधी समस्या होती है। इसका अगला उपयोग सांस संबंधी बीमारियों को दूर करने के लिए भी किया जाता है। यदि किसी मरीज को कोई भी सांस संबंधी समस्या है तो वह व्यक्ति भी अस्थलिन टैबलेट का उपयोग कर सकता है। तो दोस्तों, यह टैबलेट ब्रोंकियल मस्कल को रिलैक्स करके कार्य करती है। का अगला उपयोग ड्राई कफ में किया जाता है। यदि किसी व्यक्ति को सूखी खांसी हुई है तो ऐसे व्यक्ति भी अस्थलिन टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। तो दोस्तों, अब इस दवाई के कॉमन साइड इफेक्ट के बारे में बात करेंगे, जिनमें सर दर्द हो सकता है, मुंह सूखा सूखा रह सकता है, थकान सी महसूस हो सकती है, शरीर में पोटेशियम की कमी आ सकती है, पसीना ज़्यादा आ सकता है, मांसपेशियों में खिंचाव महसूस हो सकता है, चेहरे पर गर्माहट सी आ सकती है और दिल की धड़कन तेज हो सकती है। तो ये सभी इसके कॉमन साइड इफेक्ट है। तो दोस्तों, अब इस दवाई की कुछ कंट्रा इंडिकेशन के बारे में बात करेंगे। यदि किसी व्यक्ति को हाई ब्लड प्रेशर की समस्या है तो वह व्यक्ति अस्थलिन टैबलेट का उपयोग नहीं कर सकता। यदि किसी व्यक्ति को डायबिटीज हुई है तो ऐसे व्यक्ति भी अस्थलिन टैबलेट का उपयोग नहीं कर सकते। हाइपर कैलीमिया, यदि किसी व्यक्ति को हाइपर कैलीमिया की समस्या है तो ऐसे व्यक्ति भी अस्थलिन टैबलेट का उपयोग नहीं कर सकते। लंग इन्फेक्शन और सर्व अस्थमा, यदि किसी व्यक्ति को लंग इन्फेक्शन हुआ है या सर्व अस्थमा है तो ऐसे व्यक्ति डॉक्टर की सलाह से ही अस्थलिन टैबलेट का उपयोग कर सकते हैं। इरेगुलर हार्ट बीट, यदि किसी व्यक्ति की अनियमित धड़कन है तो ऐसे व्यक्ति भी अस्थलिन टैबलेट का उपयोग नहीं कर सकते। तो दोस्तों, अब इस दवाई के डोज के बारे में बात करेंगे। यह टैबलेट खाना खाने के बाद दिन में 2 से 3 बार ली जा सकती है। यदि दोस्तों हम इसकी समय अवधि की बात करें तो यह टैबलेट 7 से लेकर 10 दिन तक ली जा सकती है। यदि दोस्तों आपको हमारी जानकारी अच्छी लगी हो तो हमारे वीडियो को लाइक करना और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना। तब तक के लिए जय हिंद दोस्तों।